बच्चा देख, ये लैब्राडोर है, इंग्लिश में लैब्राडोर रिट्रीवर। अरे बेटा, ये जर्मन शेफर्ड है, इंग्लिश में जर्मन शेफर्ड। ये बड़ा बहादुर कुत्ता है, पहरा देता है। अरे छोटे, ये बीगल है, इंग्लिश में बीगल। ये नाक से खोज करता है और बहुत शरारती है। अरे प्यारे, ये बुलडॉग है, इंग्लिश में बुलडॉग। इसका चेहरा गोल और मजेदार है, बड़ा अरे जानू, ये पोमेरेनियन है, इंग्लिश में पोमेरेनियन। ये छोटा सा है पर दिल से बहुत बहादुर है। अरे बाबू, ये गोल्डन रिट्रीवर है, इंग्लिश में गोल्डन रिट्रीवर। ये सुनहरे बाल वाला बहुत दयालु कुत्ता है। बेटा देख, ये रॉटवीलर है, इंग्लिश में रॉटवाइलर। भूत है और चूजे, ये डैशशिंड है, इंग्लिश में डैक्शिंड। लाडले, ये साइबेरियन हस्की है, इंग्लिश में साइबेरियन हस्की। ये बर्फ में दौड़ता है और बहुत सुंदर है। अरे प्यारे, ये शिह-तजू है, इंग्लिश में शित्जू। ये छोटा और फूला हुआ कुत्ता है। चैनल को सब्सक्राइब करो, जो नीचे लाल वाला बटन है उसको दबाओ जल्दी। बच्चों, अब अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।